हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ एक ऐसे सुपर फूड के बारे में जो छोटा ज़रूर है लेकिन इसके हेल्थ बेनिफिट्स बहुत हैं। खजूर जो एक एनर्जी बूस्टर टॉनिक है। आज की इस वीडियो में खजूर के हेल्थ बेनिफिट्स और एक ऐसी देसी नुस्खा पे बात करेंगे जिससे सूखी खांसी एकदम से गायब हो जाती है। खजूर में नेचुरल ग्लूकोज होता है जो इंस्टेंट एनर्जी बूस्टर का काम करता है। खजूर में हाई फाइबर होता है जो हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। जो लोग पतले हैं उनके लिए ये नेचुरल वेट गेनर का काम करता है। खजूर में कैल्शियम, फास्फोरस और मैग्नीशियम होता है जो हमारे बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है। खजूर में जीरो कोलेस्ट्रॉल होता है जो हमारे कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। चलिए यहाँ रेमेडी बनाना शुरू करते हैं। रेमेडी बनाने के लिए यहाँ मैंने 1 ग्लास फुल क्रीम दूध का यूज किया है। दूध में 6 से 7 खजूर के बीज निकाल के हम डाल देंगे। दूध को चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हम तब तक उबालेंगे जब तक कि दूध यहाँ आधी न रह जाए। यह रेमेडी सूखी खांसी का घरेलू इलाज है। बोन स्ट्रेंथ बढ़ाता है, थकान, चक्कर और एनर्जी लॉस में इफ़ेक्टिव है। इम्यूनिटी बूस्ट करता है, बच्चों के ग्रोथ में हेल्प करता है, पीरियड क्रैम्प्स में कंफर्ट दिलाता है, मसल्स पेन और जॉइंट पेन में रिलीफ दिलाता है। इसे रोज़ रात को सोने से पहले पीने से पूरी बॉडी डिटॉक्स होती है, मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है और नेचुरल एनर्जी देता है। देखिए यहाँ दूध उबल गई है, दूध आधी रह गई है। गैस की फ्लेम हम बंद कर देंगे और 1 ग्लास में इसे निकाल लेंगे। गर्म दूध ही सिप करके पीना है जिससे सूखी खांसी में आराम मिलती है। खजूर में एंटी इन्फ्लामेटरी कंपाउंड्स होते हैं जो कैंसर रिस्क को कम करते हैं। खजूर का डेली सेवन करने से एनर्जी बूस्ट होता है और हमारा स्टेमिना बढ़ाता है। अगर मेरी वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट करके बताएं आप खजूर का यूज कैसे करते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।